दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, मैं भी ठीक हूँ। तो फाइनली मैं अपने दोस्त के पास जा रहा हूँ। उसने हैंड टाइम कबूतर किया हुआ है, तो उसके पास जा रहा हूँ। आपको कबूतर दिखाऊंगा। माशाल्लाह कलर भी अच्छा है और नस्ल भी अच्छी है। तो चलते हैं उसके पास, उसके बाद मिलते हैं आपको। पास आ गया हूँ, फिर आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ। ये मेरा दोस्त है माशाल्लाह से, इसके पास ये वाला कबूतर है। अब ये नीचे उतारेगा, इसको दिखाते हैं आपको। ये गुड़कता रहता है बार बार। कलर देखो, ये इसने हैंड टाइम किया हुआ है माशाल्लाह से। ये भी हाथ पे उतारेगा, ये आपको दिखाएगा। मैंने लिए कबूतर हाथ में उतार लिया है। अभी इसको यहाँ पे रख के दिखाएगा कैसा गुटकेगा, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, ये देखो, ये देखो। मेरी बात, मेरी बात, मेरी मार रहा है मेरे को। ये देखो, मार रहा है मेरे को। हैंड टाइम लगाओ फुल अच्छे से। ये देखो कैसा गुटक और माशाल्लाह कलर देखो आप इसका, ब्लैक एंड वाइट। बाकी नस्ल अच्छी है। और ये देखो, ये फौरन ऊपर जाएगा। तो आपको कबूतर अच्छा लगा होगा, देख लो। बाकी मुर्गी भी रखी हुई है भाई ने। छोटा सा सेटअप है भाई का, बस ये छोटा सा सेटअप है। एक मादी भी है, वो जंगली जैसा कलर है, लेकिन नस्ल दूसरी है। A few moments later. आ गया हूँ, सही है। कबूतर आपको अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में बताना उसकी नस्ल का। हमें नस्ल का मालूम नहीं है। बाकी उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन बटन दबाएं। अल्लाह हाफिज़।